गिरे ना साले। हेलो प्रणाम प्रणाम। ठीक ठाक है। बढ़िया। हाँ हाँ बढ़िया बढ़िया। ये गाछी में चौड़ में किसके साथ है? टकला के साथ में है। वो मादरचोद के साथ हो? अरे वो मादरचोद बहुत हरामी है। अरे मादरचोद का बच्चा है कि नहीं? उसके साथ रंडी का बच्चा के साथ घूमते हो? मादरचोद का बच्चा अरे बहुत अच्छा लड़का है। बहुत बड़ा बेवड़ा बाज मादरचोद रंडी का बच्चा। फिलहाल इधर उधर मादरचोद मुंह मारता रहता, लड़की छेड़ते रहता। मैं क्यों मादरचोद के साथ उसके साथ